सर्दियों की ठंडी सुबह थी। दादी आंगन में धूप सेंक रही थी। तभी उनका शरारती तोता मिट्ठू उड़कर कंधे पर आ बैठा। दादी बोली, आज बहुत ठंड है मिट्ठू। तोता बोला, दादी मैं हूं ना आपका हीटर। यह सुनकर दादी हंस पड़ी और अपने दुपट्टे का कोना तोते पर डाल दिया। दोनों गुड़ और मूंगफली खाते हुए ठंड भूलकर मजे से बातें करते रहे। उनकी दोस्ती हमेशा दिल को गर्म रखती थी। लेकिन दादी बीमार हो जाती है क्योंकि किसने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।